दोस्तों, ये गय बहुत गरीब है। ये सड़क पर बैठकर भीख मांगती है, लेकिन एक दिन गांव के लोग उसे मारकर और गुस्से में भगा देते हैं। गय रोते हुए वापस अपने गांव आ जाती है और खेतों में खूब मेहनत करती है। गय टमाटर की फसल उगाती है और कुछ ही दिनों में टमाटरों की फसल तैयार हो जाती है। गय सारे टमाटर तोड़ती है और उन्हें गाड़ी में लादकर बाजार में बेच आती है। गय हर रोज मेहनत करती है और सारे टमाटर बेच देती है। कुछ ही दिनों में गय की हालत पहले से बहुत बेहतर हो जाती है और वह अपने घर में हंसी खुशी रहने लगती है। बेशक अगर मेहनत करें तो उसका सिला जरूर मिलता है। दोस्तों, आपका क्या कहना है इस बारे में?